नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त नितिन महले। ये जो हमने डबल लाइन ट्रेंच गन्ने की बुआई की थी, ये उसकी वीडियो है। डबल लाइन ट्रेंच से ये जमाव के बाद गन्ने के पहले पानी दिया जा रहा है। इसमें आप देख सकते हैं जमाव कितना अच्छा है, और जमाव के साथ साथ ये अभी से ब्यांत करना शुरू कर चुका है। में कल्ले निकलने शुरू हो चुके हैं जगह जगह ब्यांत के, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, में जगह जगह कल्ले निकलने शुरू हो चुके हैं। किसान के हक की वैरायटी है, अच्छी वैरायटी है। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।